तो ये रास्ता है हानले से उमलिंगला के लिए। ये रास्ता हानले गया है सीधा और ये रास्ता उमलिंगला गया है। बाय मिस्टेक हम जिस रास्ते से आए वो ये रास्ता है पहाड़ की चोटी से। आना था हमें नीचे से, वो आए हम वहाँ पे से। इस रास्ते से हम आए। इससे खतरनाक लाइफ में कुछ नहीं हो सकता। आरिफ भाई कहाँ से आ रहे हैं आप? ओ भाई जूम करो जूम। ये तो है हाले यार आरिफ भाई भाषा है। हाँ वो कोई नहीं बेबी। नहीं अल्लाह ना करे।